सो फ्रेंड्स ये है हमारे पास आरसी रिमोट कंट्रोल कार्स जो कि गाइस कुछ इस तरह की है। अगर ये रेड कलर की है, ये गाइस पिंक कलर गाइस रेड कलर वाली में गाइस बत्तियां भी जलती है, इसके अंदर 3D लाइट भी आती है। और गाइस ये कुछ इस तरह की है। और गाइस ये है हमारे पास RFD 018 RC हेलीकॉप्टर। लेट्स सी ये कुछ इस तरह का है। और गाइस इसकी उड़ने में स्मूथनेस काफी अच्छी है, जिस तरह के आपने इसकी वीडियो भी देखी गाइस ये है कुछ इस तरह का इसका रिमोट। तो आई होप गाइस आपको ये वाली वीडियो जरूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद है वीडियो को दे लाइक, चैनल पे नए तो प्लीज गाइस कर दिए सब्सक्राइब। बाकी हम मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइस आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।